तवज्जो फरमाइए। दौरान परवाज अपनी हिफाजती बंद बांधे रखें, क्योंकि परवाज अचानक नाहमवार हो सकती है। हिफाजती बंद बांधने के लिए मेटल का चपटा हिस्सा बकल के अंदर डालकर पेटी कस लें। खोलने के लिए ऊपर का हिस्सा उठा लें। मोबाइल फोन का इस्तेमाल ममनू है। लैपटॉप, कंप्यूटर्स, MP3 और CD प्लेयर्स टेक ऑफ के 15 मिनट बाद इस्तेमाल किए जा सकते हैं, लेकिन लैंडिंग से पहले हिफाजती बंद के निशान रोशन होने पर इन्हें बंद करना होगा। जरूरत पड़ने पर आपके लिए ऑक्सीजन मास्क खुद ब खुद आपके सामने गिर पड़ेगा। मास्क को झटके से खींचिए, नाक और मुंह पर रखकर इलास्टिक की पट्टी को सर के गिर्द पहनकर मास्क के जरिए सांस लें। अगर जहाज में धुआं बढ़ जाए तो फर्श में दरमियानी कतार की सीटों के साथ लगी बत्तियां जहाज से बाहर निकलने के रास्तों की तरफ रहनुमाई करेंगी। नशिश की जेब में रखे हिफाजती इक़दामात के कार्ड को भी गौर से पढ़ लें और देख लें कि इमरजेंसी में निकलने के दरवाजे कहाँ हैं। टेक ऑफ और लैंडिंग के वक्त खिड़की के पर्दे खुले रखें। हंगामी हालत की सूरत में आगे की तरफ झुकें और हिफाजती बंद बांधे रखें जब तक जहाज मुकम्मल तौर पर रुक न जाए। फिर हिफाजती बंद खोल लें और नोकदार एड़ी वाले जूते उतार कर दरवाजों की तरफ जाएं। शुक्रिया।